बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद शहजाद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शहजाद हेल्थ इन्फो। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप शहद का इस्तेमाल किस तरीके से करके खांसी, गले की खराश और गले की सोजिश की अलामात को दूर कर सकते हैं। खांसी, गले की सोजिश और गले की खराश की अलामात को दूर करने के लिए आप शहद का इस्तेमाल इस तरीके से करके गले की सोजिश, खांसी और गले की खराश से आराम हासिल कर सकते हैं। नंबर 1, शहद और गर्म पानी। 1 चाय का चम्मच शहद 1 कप नीम गर्म पानी में मिला लें। अपने गले को सुकून देने के लिए आप इस मिक्सचर को आस्ता आस्ता पी लें। नंबर 2, शहद और लीमू। आधे लीमू का निचोड़ 1 चाय का चम्मच शहद मिक्स कर लें, इसको अच्छी तरह मिला लें और पी लें। लीमू ना सिर्फ ज़ायका बढ़ाता है बल्कि विटामिन सी भी फराहम करता है, जो आपके मदाफ़ती निज़ाम को बढ़ा सकता है। नंबर 3, चम्मच से शहद का इस्तेमाल। आप आसानी से 1 चाय का चम्मच शहद ले सकते हैं। इसे धीरे धीरे अपने गले में जाने दें और राहत महसूस करें। नंबर 4, खांसी, गले की सोजिश और गले की खराश की अलामात को दूर करते वक्त आप शहद का इस्तेमाल करते हुए चंद अहम बातों का ख्याल रखें। शहद हल्की खांसी और गले की सोजिश से राहत फराहम कर सकता है, लेकिन ये शदीद या मुस्तकिल अलामात के लिए मुअस्सर नहीं हो सकता। अगर आपकी अलामात तवील अरसा तक बरकरार रहती हैं या अगर आपको तेज बुखार, सांस लेने में दुश्वारी और शदीद दर्द जैसी अज़ाफ़ी अलामात पैदा होती हैं, तो आपका अपने करीबी डॉक्टर से मशवरा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये ज़्यादा संगीन हालत की अलामात हो सकती हैं जिसके लिए तिब्बी इलाज की ज़रूरत होती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखिए।